अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है, खुशबाश है, खैर खैरियत से हैं। वेलकम टू माय अनदर व्लॉग। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाए, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और बेल आइकन को प्रेस करें। उससे होगा क्या कि चैनल पे जो भी नया व्लॉग अपडेट करूँगा उसकी नोटिफिकेशन आप लोग तक पहुँच सकेगी और आप लोग हमारा व्लॉग देख सकोगे और इंटरटेन हो सकोगे। क्योंकि हमने एक अहद के तहत चल रहा है कि हम अपने 6K सब्सक्राइबर जो हैं वो जल्दी से जल्दी कंप्लीट करना चाहते हैं। इसलिए बार बार आपको बताया जाता है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किया करें। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले कुछ आप लोग के साथ शेयर करता, जो लास्ट जो व्लॉग मैंने आप लोग के साथ अपडेट किया गुजरात मंडी का, उसमें जो है ना यूट्यूब की तरफ से एक अपडेट आई थी। तो उसमें वो ऑटो जो है ना से सब टाइटल वो हो गया था, जो मेरी सारा ब्लॉग जो है ना इंग्लिश लैंग्वेज में कन्वर्ट हो गया और सारी जो सी है ना वो इंग्लिश में जो सी है ना ऑटो सब टाइटल हो गया। तो अब इंशाल्लाह उसको ठीक किया। वो ब्लॉग तो नहीं हो सकता, वो एज इट इज़ ही रहेगा, लेकिन नेक्स्ट जो ब्लॉग अभी आएंगे ये इसी मतलब कि अपनी ज़बान देसी पंजाबी उर्दू ऐसे जी है ना तो ब्लॉग मिलेगा। तो चलो आज का ब्लॉग शुरू करते हैं। इसमें थोड़ा जो है ना मुझे क्वेश्चंस जो मिले थे आए थे कुछ मेरे अपने दोस्तों की तरफ से भी जो पूरा साल कुर्बानी के जानवर पालते हैं, उन्होंने भी कुछ मेरे साथ मशवरा किया था। तो मैंने सोचा इस पर एक वीडियो बना लेते हैं, आप लोगों के साथ भी शेयर कर देते हैं, ताकि जो लोग कुर्बानी के जानवर ख़रीदना चाह रहे हैं अभी तो उनको थोड़ी इन्फॉर्मेशन दे दें, ठीक है। और उसमें आपको थोड़ी अपडेट भी मिल जाएगी। मंडी के रेट शेट तो आप लोगों को बता रहा हूँ, जिस तरह क्या क्या मंडियों के रेट। गुजरात मंडी की भी एक वीडियो आई है, गुजरात मंडी की वीडियो भी एक आप लोगों के साथ शेयर कर दिया, और बडियाना मंडी की तो एज यूजुअल करते ही जा रहा हूँ। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों के साथ अभी शेयर करेंगे। और क्या करना है जी, करना ये है कि क्वेश्चन ये हैं कि आपको जैसे ही पता है कि अभी पीछे पाकिस्तान में जो सा ना सैलाब आया, पंजाब पूरे में बहुत ज़्यादा लोगों का नुकसान हुआ। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह के जानी नुकसान कोई नहीं हुआ, लेकिन यह है कि माली नुकसान बहुत ज़्यादा हुआ, जिसमें जानी नुकसान से जानवरों में बहुत ज़्यादा हुआ है। तो अल्लाह पाक जिन लोगों के नुकसान हुए हैं उनको सब्र दे, उनके नुकसान जो है अल्लाह पाक किसी न किसी तरह पूरे कर दे। क्योंकि गरीब लोगों के जिनके 1-2 जानवर 3 जानवर हैं और उनका जो रिज़्क हलाल रिज़्क कमाना है उसका सारा दारोमदार उन्हीं जानवरों पे दूध बेच के तो वो लोग अपना गुजारा करते थे। बाकी ये है कि अल्लाह पाक उन सबको सब्र दे और हम सबको तौफीक दे, उन सब के लिए मदद जिन लोगों ने की है और जो लोग आगे मज़ीद कर रहे हैं उन सब का अल्लाह पाक उनको भी हौसला दे मज़ीद मदद करने का, मज़ीद भलाई कामों में आगे बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने का, और हमें भी मौका मिले कि हम भलाई कामों में आगे बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले सके। आमीन सुम आमीन। तो बाकी जो अपनी वीडियो है वो स्टार्ट करते हैं, नीचे चलते हैं, बाहर जाके ज़रा बादशाह भी ली, क्योंकि मैं सुबह का एसी में बैठा हूँ और एसी में बैठ के ना मेरी जो सी ना वो आवाज़ार सी हो गई है, मेरा दिल नहीं कर रहा एसी में बैठ रहे हूँ। मैं चलो बाहर थोड़ी सी वॉक करते हैं और जो सा ना आप लोगों के साथ एक वीडियो जो है ना वो भी शेयर कर देते हैं। टाइम रात के तकरीबन जी 11:15 हो रहे हैं, ठीक है। और मैं ऐसा मुड़ के ना बाहर आ गया, मुझे ना एसी की हवा ऐसे चुभ रही थी। मैं कहा यार बाहर चलते हैं, जाके थोड़ी चहलकदमी भी करते हैं और जो है ना हम अपना जो ब्लॉग है ना वो भी शूट करते हैं। तो आते हैं जी मेन टॉपिक की तरफ। मेन टॉपिक ये है जी कि बहुत से भाइयों के क्वेश्चन आए थे, पूछा गया था, और कुछ मेरे 2 दोस्त हैं उन्होंने भी पूछा। वो हर साल बकरे कुर्बानी के पालते हैं, अपने एक अपनी फैक्ट्री में पालते हैं, एक घर में पालता है। तो उसने मुझे कॉल की पे बात हुई तो कहता यार मशवरा तो एक दे के जानवर ख़रीदने हैं कुर्बानी के लिए ना, तो क्या वो अभी ख़रीदने चाहिए कि नहीं ख़रीदने चाहिए, और ना ख़रीदने की वजह क्या हो सकती है। वजह यही है, ज़ाहिर बात है कि पूरे पंजाब में सैलाब आया है, जिस वजह से जानवर जो से हैं बहुत ज़्यादा जो एक्सपायर हो चुके हैं लोगों के, जो सैलाब की वजह से मतलब कि बीमारियाँ आई, फिर सो चीज़ें जो सी सैलाब की वजह से हुई, और जानवर जो से ना काफ़ी ज़्यादा जो बच गए हैं उनमें कोई ना कोई बीमारी जो सी है ना वो आ गई है, जिस वजह से मंडियों में जानवर तो अवेलेबल है, एक प्राइस जो है वो बढ़ गई, ठीक है। दूसरा ये है कि जानवर जो से है ना वो कोई ना कोई किसी न किसी बीमारी
की वजह से ना वो जानवर शिकार ज़रूर हुआ उस बीमारी का। किसी को मोशन होंगे, बुखार होगा, PPR का बहुत ज़्यादा इफेक्ट होगा, ठीक है। PPR की बीमारी बहुत ज़्यादा होएगी। फिर उसके बाद लूज़ मोशन एज़ यूजुअल, जानवर खाए पिएगा नहीं खुल के। और एक और बीमारी होती है जिसको लूज़ मोशन में साफ ब्लड आता है, उसका नाम नहीं मुझे याद आ, मेरे ज़हन से नाम निकल गया। वो बीमारी भी, ठीक है, EVT ऐसे ही ऐसे उसे कभी उस बीमारी को कहते हैं, मुझे उसका नाम नहीं याद आ रहा। ये 2 वैक्सीन होती हैं, एक PPR की होती है और एक वो जब हम जानवर को लूज़ मोशन में साफ ब्लड आ रहा हो, एक उसकी वैक्सीन होती है। ये जब भी मौसम चेंज हो रहा हो ना, ये उस मौसम में वैक्सीनें करवानी चाहिए। लाजमी नहीं कि आप का फार्म है तो आपके पास एक जानवर भी है, ये वैक्सीन ज़रूर करवानी चाहिए जानवरों को, क्योंकि जब गर्मी से सर्दी आ रही हो और सर्दी से गर्मी जा रही हो तो ये वैक्सीनें जो सी है ना ज़रूर होनी चाहिए। जो PPR की वैक्सीन है वो गर्मी से सर्दी में जब आप जा रहे हो ना, उस मौसम में PPR का जो ज़्यादा हमला होता है ना वो उसी मौसम में होता है। तो PPR में जो चीज़ें अफेक्ट करती हैं, जानवर खाना पीना छोड़ देगा, बुखार स्टार्ट में उसे बुखार होगा, बुखार की वजह से फिर वो खाना पीना छोड़ेगा, खाना पीना छोड़ेगा, उसके साथ साथ फिर उसका जो मुंह है वो अंदर से खुश्क होना शुरू होगा। खुश्क होने के बाद उसको कईयों को छाले निकल आएंगे, ये होंठों पे ऐसे, मतलब ये जो चीज़ है ना होंठ की, अब मैं अपने होंठों की मिसाल है, होंठों पे छाले निकल आएंगे, अंदर जो गाल है उसके अंदर वाली साइड पे दाने, ज़ुबान जो है वो पक जाएगी, ठीक है। इवन के कहते हैं वो फिर आहिस्ता आहिस्ता मुँह से होते होते पूरे जिस्म में अंदर जो से वो फैल जाते हैं, उसको PPR कहते हैं। और जो दूसरी वजह वो जो खून आता है लूज़ मोशन के साथ, तो वो भी किसी गलत वनडे की वजह से, केमिकल वाले वनडे की वजह से, केमिकल वाले जो पट्टे होते हैं वो खाने के, कोई शॉपर वगैरह इस तरह की चीज़ जानवर को खा ले उसमें, ठीक है। शॉपर से तो वैसे भी मैदा बंद होने का बहुत ज़्यादा खतरा होता है, और गलत केमिकल वाले वनडे जो है वो इस्तेमाल जब करते हैं उसमें ये चीज़ें जब होती है, जानवर का मैदा ख़राब होता है, तो फिर वो इस तरह आंतों में जब सोजिश होनी है, खाना नहीं जाना, सोजिश होगी आंतों पे, जब वो सोजिश होगी तो वो इन्फेक्शन होगा, इन्फेक्शन के साथ साथ वो फिर उस वजह से मैदा जो सारा डिस्टर्ब होगा, फिर वो लूज़ मोशन के थ्रू ब्लड भी सारा, तो ये सारा मेन मामला था। और भी बड़ी चीज़ें हैं जो जिसकी वजह से इफेक्ट होते हैं। तो एक वायरस होते हैं 2 जो जानवरों में देखे जाते हैं और इनकी वैक्सीन करवाई जाती है। बाकी जो टॉपिक था ये था कि जी इसमें जानवर अभी खरीदने चाहिए कि नहीं खरीदने चाहिए। अभी जानवर नहीं खरीदने चाहिए, उसके वजह के सैलाब की वजह से जानवर जो है बहुत ज़्यादा बीमारियों का बायस बना है। जो जानवरों के अंदर जो बीमारियां आई हैं, और जानवर भी मार्केट में, मंडियों में बहुत से कम आ रहे हैं, जिस वजह से प्राइस एक बहुत ज़्यादा ऊपर चले गई है। प्राइस तो ऊपर जा गई, लेकिन मेन वजह यह है कि जानवर, तंदुरुस्त जानवर आपको बहुत कम मिलेगा। अगर किसी के पास खड़ा है तो कोई बहुत बड़ी देर से पाल है, बड़ा उस्ताद है, ठीक है, जिसको हर चीज़ जानवर के बारे में पता है, वो इस चीज़ को देख सकता है, इस चीज़ को नॉमिनेट कर सकता है कि हाँ जी ये जानवर ठीक है कि नहीं। और अगर आप अभी खरीद भी रहे हैं तो जानवर जब लेने जा रहे हैं, जानवर को खोल के, चला के, फरा के उसे देखें कि जानवर एक्टिव है, जानवर जिस तरह बिल्कुल नॉर्मल कंडीशन में होता है। तो जानवर का दौड़ना, चलना, टांगे ठीक है, टांगे सही, मतलब कि कोई टेढ़ी टूरी तो नहीं है, ठीक चल रहा है, जुगाली कर रहा है, फिर उसको पानी पिला के देखें, उसका जो वंडा है उधर पट्टे शट्टे जो भी हैं वो भी उसको खिला के देखें, जानवर चारू है। ये सारी चीज़ें, आंखें चेक करें, आंखों में तो कोई मसला नहीं, कान वगैरह ये सारी चीज़ें तो वैसे भी हम चेक करते हैं, लेकिन इस कंडीशन में ये चीज़ें ज़रूर चेक करें। जानवर का टेम्परेचर अगर आपको देखना आता है तो आप वो भी देखें। अगर आपके पास थर्मामीटर नहीं तो देसी जुगाड़, जानवर के कान पकड़ के चेक किया जा सकता है, क्योंकि जानवर का थोड़ा उल्टा सीन होता है इंसानों से। इंसान को जब बुखार होता है तो हमारा जिस्म गर्म होता है, उनका जो सा ना अपोजिट होता है, उनका ठंडा थोड़ा ठंडा जो है जिस्म वो हो जाता है जानवर का। तो ये चीज़ें कुछ हैं जो आप लोगों ने देखनी है, और क्या नाम है, इसके ऊपर आपने जो सा ना अमल करना है। अगर आपने भी जानवर ख़रीदना है, आपको मतलब कि अगर आप सब्र नहीं है आप लोग से, आपने लेना ही लेना है, ठीक है। फिर आप ये चीज़ें सारी ज़रूर देखें। और रेट आपको मैंने बताया कि अभी मंडियों के रेट तेज़ होंगे सैलाब की वजह से। जब माल थोड़ा मतलब कि रेगुलर रूटीन में आना शुरू हो जाएगा, फिर आप एक नॉर्मल प्राइस पे आ जाएगा। लेकिन ज़ाहिर बात है जिन्होंने जानवरों का गए हैं, नुकसान हुआ है, उन्होंने अब जो है उन्होंने उसी में उसको पूरा करना है। अगर आपके पास बजट है आप ख़रीदें, मसला कोई नहीं है। लेकिन एक जनरल सा ओवरव्यू ये है
کہ ابھی خریدنے نہیں چاہیے کیونکہ منڈی کا ریٹ تیز ہوگا. اور دوسرا یہ کہ جانور رکھنے کون سے چاہیے. ہر ایک بندے کا اپنا اپنا شوق ہوتا ہے, ٹھیک ہے, جس کو جو بریڈ پسند ہے وہ لے. اب مجھ سے بھی یہ بھی پوچھتے ہیں لوگ کہ کون سا جانور ہے, کس طرح کا لیں. فرسٹ ٹائم ہے آپ شوق کر رہے ہیں تو آپ دوگلے جانور سے, اگر آپ مطلب پچھلے 5-10 سالوں سے کر رہے ہیں جانوروں کی, آپ کو سارے پریکاشنس کے بارے میں پتہ ہے, جانوروں کو کیا دینا ہے, ونڈ کس طرح کرانا ہے, میڈیکل ٹریٹمنٹ کس طرح کرنا ہے, ٹھیک ہے, ماحول کے حساب سے ان کو کس طرح ایڈجسٹ کرنا ہے, پھر تو آپ اچھی کوالٹی اچھی بریڈ میں پیسے خرچ کریں تاکہ مزہ بھی آئے شوق کرنے کا. اگر فرسٹ ٹائم کر رہے ہیں تو آپ پہلے دوگلی بریڈ سے اسٹارٹ کریں تاکہ آپ کو پتہ لگ سکے کہ جانور کے ساتھ کس طرح رہنا ہے, اس کو کس طرح ایڈجسٹ کرنا ہے, اس کے ساتھ کس طرح اس کو ونڈ کرانا ہے, کسی طرح اس کو لے کے چلنا ہے. بیمار ہو جائے, لوز موشن لگ جائے, کھانا پینا چھوڑ دے, معدہ بند ہو جائے, اس میں کیا کیا پریکاشنز ہیں, کون کون سی میڈیسن یوز کرنی ہے, یہ ساری چیزیں اس پہ آپ تھوڑا جو ہے نا ورکنگ کر سکیں, آپ کی گرپ ہو سکے. جب آپ کی گرپ ہو جائے پھر آپ جو سی مرضی بریڈ جو ہے وہ خریدیں. باقی میری جو پرسنل رائے ہے, مجھے ترکش دمبا بہت پسند ہے, تلاگنگ کا. پھر اس کے بعد مجھے مندرا بہت پسند ہے, کجلا بہت پسند ہے, بوتا مطلب بھیڑ نسل, یہ میری فرسٹ پریفرنس یہ ہوتی ہے. اس کے بعد میں دیسی میں جو آتا ہوں وہ 3 ہی بریڈ ہیں جو مجھے راجن پوری نہیں پسند, مجھے پسند ہے ناگری, بیتل اور اس کے بعد مکھی چینی. یہ 3 بریڈیں مجھے پسند ہیں. اور آج کل جیسا ٹرینڈ بھی بنا وہ ٹیڈے کا, ٹھیک ہے, جس میں گلابی ٹیڈا بھی آتا ہے, مکھی چینا پرنٹ میں ٹیڈا بھی. حالانکہ میں نے رکھا ہے ایک دفعہ, اچھی بریڈ ہے, لیکن ہر ایک اپنا اپنا شوق ہوتا ہے. ٹیڈی نسل مجھے سمجھ میں نہیں آتی ہے, مطلب کہ ہے چیز بہت مزے کی, شوق بہت مزے کا کرنے والا. میں کسی بریڈ کو برا نہیں کہہ رہا, لیکن اپنا اپنا شوق ہے. تو باقی جون سا کیا نام ہے, جو کویشچن پوچھے گئے تھے کہ بھائی لینا چاہیے کہ نہیں لینا چاہیے, وہ میں نے آپ کو ریزن بتا دی ہے کہ یہ جانور جو سے منڈی سے جانوروں کی پرچیزنگ ہے وہ ابھی آپ نہ کریں تو بہتر ہے. اگر آپ نے کرنی بھی ہے تو سوچ سمجھ کے دیکھ کے جانور کو پھر خریدیں. امید ہے جی آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹ کریں. مزید اگر اس طرح کی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرتے رہیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے کانٹینٹ کے ساتھ. تب تک دیں مجھے اجازت. اللہ نگہبان. اللہ حافظ.